अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं डॉक्टर बर्जीस। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप ठीक होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको अपने चैनल में खुशामदीद करता हूं। आज मैं आपको होम्योपैथिक की बहुत अच्छी मेडिसिन और इसके साइन और इसके सिम्टम्स के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। इससे आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हासिल होगी। दोस्तों, आज मैं आपको होम्योपैथिक की बहुत अच्छी मेडिसिन अमोनियम कास्टिकम के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, अमोनियम कास्टिकम एक बहुत ही अच्छी खूबसूरत मेडिसिन है और इसका प्लांट जो सा आउट ऑफ कंट्री में पाया जाता है। हम इसको आम अल्फाजों में हाइड्रेट ऑफ अमोनिया के नाम से भी जाना कहते हैं, हाइड्रेट ऑफ अमोनिया के नाम से भी बुलाते हैं। दोस्तों, अब मैं आपको इसके साइन के बारे में बताऊंगा कि इसका जो सा पेशेंट है वो किस तरह का होता है और ये किस किस बीमारियों में अलामात में काम आती है। ये इतनी लंबी मेडिसिन नहीं, ये शॉर्ट मेडिसिन है। मैं आपको इस तरीके से समझाऊंगा कि आप इसको इजीली आसानी से समझ सकेंगे। दोस्तों, अमोनियम कास्टिकम का जो सा पेशेंट होता है, ये मेडिसिन हमारे ब्रेन हेमरेज के लिए भी बहुत अच्छी काम करती है और साथ स्नेक बाइट के लिए भी बहुत अच्छी काम करती है। दोस्तों, अगर कोई मर्द या औरत घर से बाहर निकलता है, अगर वो खुली जगह में जहाँ पे जंगल वगैरह में जाता है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा पौधे वगैरह हों, घास वगैरह हो, अगर वहाँ से कुछ सांप वगैरह गुजर रहा हो जिसकी वजह से सांप उसके बाजू में या टांग में काट ले और उसका जो सा जहर है जो सा सारा बाजू में या पूरे जिस्म में फैल जाए, तो अमोनियम कास्टिकम इसके लिए भी बहुत अच्छी मेडिसिन है। और अमोनियम कास्टिकम हमारे थ्रॉट के लिए, रिस्पायरेटरी सिस्टम के लिए भी बहुत अच्छी मेडिसिन है। दोस्तों, अमोनियम कास्टिकम का जो सा पेशेंट है, उसका जो सा गला है वो बहुत ज़्यादा, अब गले में बहुत ज़्यादा जलन होगी, बर्निंग जलन होगी और एसोफिगस की नाली में बहुत ज़्यादा जलन होगी। और जब पेशेंट इसको गले को खरोचेगा, जब पेशेंट गले को खरोचता है तो उसके गले वाली सांस वाली नाली में बहुत ज़्यादा खारिश भी होती है और जलन भी होती है। जब पेशेंट को बहुत ज़्यादा सीवियर कफ आती है, जब वो बहुत ज़्यादा खांसी करता है जिसकी वजह से उसकी जो सी सांस है वो सही तरीके से चल नहीं रही होती। जब वो सांस लेता है तो वो लॉस ऑफ वॉइस, मतलब कि जब वो सांस लेता है तो उसकी आवाज़ नहीं निकल रही होती, उसको सांस लेने में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टीज होती हैं। और साथ ही साथ और युवला में एक बलगम जमी होती है जो निकल नहीं रही होती, फंसी होती है और उसका वाइट कलर की बलगम होती है। और ये जो सी मेडिसिन है अमोनियम कास्टिकम, ये गठिया के लिए भी बहुत अच्छी मेडिसिन है। गठिया, हमारे शोल्डर्स में बहुत ज़्यादा पेन हो रही हो, शोल्डर्स में गाउट वगैरह की जो सी डिजीज़ है, ये सिम्टम इसमें भी आती है अमोनियम कास्टिकम में। और दोस्तों, ये हमारे मसल वीकनेस, पट्ठों की कमज़ोरी के लिए भी बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। दोस्तों, अब मैं आपको ये बताऊंगा कि आपने अमोनियम कास्टिकम को किस पोटेंसी में लेना है और कितने दिन लेना है और जब कितने दिन तक लेना है। दोस्तों, अमोनियम कास्टिकम को आपने 30 पोटेंसी में लेना है और ये मेडिसिन आपने 4 से 5 दिन लाजमी इस्तेमाल करनी है। अगर आपको इससे आराम लगे तो आपने इसको आगे भी कंटिन्यू करना है। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आपके लिए इसी तरह इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाता रहूँगा। खुदा हाफिज़।